देख रहे हैं के भारत न्यूज, आपकी आवाज। यूपी, एमपी, राजस्थान समेत इन राज्यों में होगी बारिश, ओलावृष्टि का भी अलर्ट। कश्मीर में 3 दिनों तक होगी तेज बर्फबारी। प्रदेश में मौसम का मिजाज अब बदलने लगा है क्योंकि शीतलहर, घना कोहरा और बर्फबारी के बाद अब बारिश की बारी है। दिल्ली और एनसीआर से लेकर यूपी, बिहार तक बारिश के आसार है। पंजाब, हरियाणा से लेकर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में हल्की बारिश देखने को मिली है। मौसम विभाग की माने तो इन राज्यों में अभी और बारिश की संभावना है और साथ ही ओले भी गिरेंगे। ठंड के मौसम में बारिश की वजह से सर्दी का सितम कुछ बढ़ सकता है। हालांकि बारिश का दौर खत्म होते ही तापमान में वृद्धि दर्ज किए जाने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर भारत में आज बारिश और ओलावृष्टि का पूर्वानुमान है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बुधवार का दिन हल्की से बारिश की वजह से एक बार फिर लोगों को सर्दी का एहसास होने लगा है। लखनऊ मौसम विभाग के मुताबिक गुरुवार को भी लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में बारिश के आसार हैं। लखनऊ मौसम विभाग की ओर से बारिश की चेतावनी जारी की गई है। बादलों की आवाजाही भी कहीं कहीं पर देखी जाएगी। कुछ जिलों में गरज के साथ बारिश होगी। इन जिलों में बारिश की चेतावनी। मौसम विभाग के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि फतेहपुर, गोंडा, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, लखनऊ, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर नगर, कानपुर देहात, उन्नाव, बाराबंकी, रायबरेली, अयोध्या, एटा, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, पीलीभीत, बरेली और झांसी समेत कई जिलों में आज भी बारिश के आसार हैं। इन जिलों में होगी ओलावृष्टि। मौसम विभाग ने बहराइच, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, फर्रुखाबाद और कन्नौज में ओलावृष्टि की चेतावनी जारी की है। राजस्थान में 28 जनवरी के बाद फिर से बारिश का दौर शुरू हो सकता है। मौसम विभाग ने एक बार फिर से बारिश के साथ जयपुर समेत 13 जिलों में ओले गिरने की आशंका जताते हुए जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। 2 दिन बाद एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के एक्टिव होने से मौसम में कई बदलाव होंगे। इसका असर 29 जनवरी को भी प्रदेश के कई हिस्सों में रहेगा। यहाँ बारिश और ओले गिरने की चेतावनी। जयपुर मौसम केंद्र के निदेशक राधेश्याम शर्मा ने बताया कि 28 जनवरी से अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, दौसा, जयपुर, कोटा, प्रतापगढ़, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक और उदयपुर जिलों में बारिश के साथ कहीं कहीं ओले भी गिर सकते हैं। इसी तरह 29 जनवरी को टोंक, सीकर, सवाई माधोपुर, राजसमंद, प्रतापगढ़, कोटा, करौली, झुंझुनू, झालावाड़, जयपुर, धौलपुर, दौसा, चित्तौड़गढ़, बूंदी, भीलवाड़ा, भरतपुर, बारां, अलवर और अजमेर जिलों में बारिश के साथ कहीं कहीं ओले गिरने की भी आशंका है।